गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो मेरे पास मेरे मम्मी की न्यू वॉशिंग मशीन, इधर बहुत सारी वॉशिंग देख सकते हैं। ये तो अभी चलती जल्दी से, मम्मी पता नहीं कहाँ चली गई। मैं जल्दी से पापा भी मिल चुके हैं। पापा पापा हाय कर दो, मेरा ब्लॉग निक भी नहीं नाम है। इधर ये और गाइस इधर गेमिंग पीसी की सबसे मेन चीज PS5। अभी पापा देखते हैं। पापा 1 मिनट इधर आना। अरे 1 मिनट आओ तो। करना बेटा। अरे 1 मिनट आओ तो। ये चाहिए मेरे को। अभी आ जा। क्या कर रहा हो? अभी देख दो बार-बार जल्दी तैयारी देखते कैसी। इसमें हीटर का क्या है? क्या स्टीम फोन गिर जाता है। आ रहा ये कुछ ऐसी है, इसको मैं ये देखो कहीं दे रही थी। अभी चलते हैं आगे, देखते और क्या है। वैसे गाइस मैं 2 हफ्ते में एक ही बार लोग बनाता हूँ क्योंकि कोई ज़्यादा कुछ ऐसा ये देखो इधर AC है मेरे पीछे। AC का पूरा कलेक्शन ये देखो इस पूरा कलेक्शन है मेरे पीछे AC का। ये देखो और इधर एक फायर एक्सटिंग्विशर है। बहुत सारे लोग आए हुए हैं और गाइस ये है कि ये देखिए ऊपर कुकी कुकी कुकी। अच्छा टीवी देखिए लोग में आई करते आए आए तेरे टीवी हमारा शॉप है खरीदने के लिए। हम देखते हैं कोई होगा केक ब्लास्ट। ये देखो टोर्नेडो आ चुका है। टोर्नेडो आया है। इधर भी एक और 55 वाला कौन सा है? नाम नहीं पता। जल्दी से चलते हैं। छुट्टी भी आ रहा है। आजा आजा तेरा हाथ पकड़ आजा। अबे जल्दी हम फ्रेंड्स को टीवी भी दिखा के आ गए। इसका लुक कुछ ऐसा ही है। देखो पूरी स्मूथ घूम रही है। ये